નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો મારી YouTube ચેનલ વિદ્યાદીપમાં આપ સૌનું હાર્દિક સ્વાગત છે મિત્રો આજના વિડિયોની અંદર આજે આપણે ધોરણ 8 વિષય છે હિન્દી તે માં પેલા સેમેસ્ટર પાઠ ત્રીજો આ પાઠનું નામ છે અંતરિક્ષ પરી સુનિતા વિલિયમ્સ આ પાઠના ના ગલા સ્વાધ્યાય પોથી પ્રશ્નો અને તેમના જવાબો સંપૂર્ણ સોલ્યુશન આજે આપણે આ વિડિયો અંદર મેળવવાના છીએ વિદ્યાર્થી મિત્રો જો તમે મારી ચેનલમાં નવા હોય તો મારી ચેનલ ને બેલ નોટિફિકેશન આઈકોન ઓન કરો જેથી આગળના દરેક નવા વિડીયોની નોટિફિકેશન તમારા મોબાઈલની સ્ક્રીન પર મળી શકે અને જો વિદ્યાર્થી મિત્રો નવા નવા વિડીયોની લિંક તમારા વોટ્સએપમાં મેળવવા ઈચ્છતા હોય તો મારા વોટ્સઅપ ગ્રુપમાં જરૂરથી જોડાવો જેની લિન્ક આ વિડિયોના ડિસ્ક્રિપ્શનની અંદર આપેલી છે જેમાં આપને નવા વિડિયોની લિંકો મળતી રહેશે તો ચાલો વિદ્યાર્થી મિત્રો શરૂ કરીએ ધોરણ આઠ વિષય છે હિન્દી તેમાં ગાલાસ્વતીયપોથીમાં પાઠ ત્રીજો આ પાઠનું નામ છે અંતરિક્ષ પરી સુનીતા વિલિયમ્સ પેલો પ્રશ્ન નિમ્નલિખિત પ્રત્યેક પ્રશ્ન કે ઉત્તર કે લીએ દિયેગીયે વિકલ્પો મેં છે સહી વિકલ્પ ચુનકર ઉશ્કા ક્રમ અક્ષર પ્રશ્ન કે સામને ગયે બોક્સ મેં લખીએ પેલો પ્રશ્ન ચોથો પ્રશ્ન સુનિતા ઓર કલ્પના ચાવલા દોનો કોહદ લગાવ ઓપ્શન એ ભારતીય સંગીત ત્યાર પછી પાંચમો પ્રશ્ન અંતરરાષ્ટ્રીય પેલી ખાલી જગ્યામાં આવશે અંતરિક્ષ યાત્રિ બીજામાં ભારતીય ત્રીજી મહીસાના ચોથામાં કાલમાઉ પાંચમા માં ઉર્સબાઈન અને છઠ્ઠામાં अटलांटिस્યાર પછી પ્રશ્ન નંબર 3 સહી વાક્યંસ ચુન કર વિધાનો કો પૂર્ણ કીજે પહલો સુનિતા મે સાહસિક રુચિયા ઉભર સકી ક્યોકી ઉનકા પાલન પોષણ અમેરિકા કે મુક્ત વાતાવરણ મે હુઆ થા બીજુ સુનિતા શિક્ષક કે ચહતી થી ક્યોકી વાહ પઢાઈ કે સાથ સાહસ ભરે ખેલો મે ભી ભાગ લેતી થી ત્રીજો કલ્પના ચાવલા ઓર સુનિતા વિલિયમ્સ કે રુચિયા અલગ થી લેકિન जवाब भारतीय होना उन्हें एक सूत्र में पिरोता था प्रश्न नंबर चार निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक एक वाक्य में लिखिए पहला प्रश्न। सुनीता विलियम्स का जन्म कब और कहां हुआ था सुनीता विलियम्स का जन्म 19 दिसंबर 1965 को अमेरिका में ओहायो नगर में हुआ बीजों प्रश्न सुनीता नासा में क्यों गई सुनीता नासा में गई क्योंकि अंतरिक्ष में जाने की उनकी इच्छा वहां प्रशिक्षण लेने पर ही पूरी हो सकती थी तो प्रश्न कल्पना चावला कौन थी कल्पना चावला भारतीय मूल की पहली महिला अंतरिक्ष यात्री थी चौथो प्रश्न सुनीता कितने समय तक अंतरिक्ष में रह कर लोटी? सुनीता एक सौ चौरानवे दिन 18 घंटे और 58 मिनट अंतरिक्ष में रहकर लौटी। ત્યાર પછી પાંચમો પ્રશ્ન સુનિતા કપ ઓર કિસ યાન સે સ્પેન સ્ટેશન પહોંચી? સુનિતા 10 ડિસેમ્બર 2007 કો એટલાન્ટિસ નામક અંતરિક્ષ યાન સે સ્પેન સ્પેસ સ્ટેશન પહોંચી। છઠ્ઠો પ્રશ્ન અમદાવાદ હવઈ અડે પર ઉત્તેજના ક્યો થી? જવાબ: ક્યોકી અંતરિક્ષયાત્રી સુનિતા વિલિયમ્સ હવઈ જહાજ સે વહા पहुँची थी सातवां प्रश्न सुनीता विलियम्स के अलावा हमारे देश के अन्य अंतरिक्ष यात्री कौन कौन है अंतरिक्ष परी सुनीता विलियम्स के अलावा हमारे देश के अंतरिक्ष यात्री राकेश शर्मा और कल्पना चावला है प्रश्न नंबर पांच निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दो तीन वाक्यों में लिखिए पहलो प्रश्न हमें नारी का सम्मान क्यों करना चाहिए जवाब आज महिलाएं आई क्षेत्र में आगे है उनमें ऊंचे ऊंचे पदों पर आसीन होने की योग्यता है इसीलिए हमें नारी का सम्मान करना चाहिए बीचो प्रश्न सुनीता पंड्या सुनीता विलियम्स कैसे बनी माइकल विलियम्स सुनीता पंड्या के खास मित्र और सहपाठी थे सुनीता उनसे शादी करके कारण पंड्या से सुनीता विलियम्स बनी तीजो प्रश्न कल्पना चावला हमारी कल्पना बनकर कैसे रह गई कल्पना चावला अंतरिक्ष अभियान पूरा करके करने के बाद लौटते समय एक दुर्घटना में चल बसी इस तरह वे हमारी कल्पना चावला बनकर रह गई चौथो प्रश्न अंतरिक्ष यात्रा में किस प्रकार की मुश्किलें आती है अंतरिक्ष स्पेस स्टेशन में रहना आसान नहीं है वहाँ खाने से लेकर नहाने तक की सभी क्रियाओं में मुश्किलें है पांचवा प्रश्न अंतरिक्ष से लौटने पर यात्री क्या अनुभव करता है जवाब अंतरिक्ष से वापस लौटने को चलने-फिरने पर दिक्कत होती है, उसकी कमजोर हो जाती है और मानसिक रूप से स्वस्थ होने में उसको समय लगता है छठो प्रश्न सुनीता को पूरे विश्व की बेटी क्यों कहा गया है पृथ्वी भले अनेक देशों में बेटी हो लेकिन अंतरिक्ष सारे विश्व का है इसीलिए अंतरिक्ष सुनीता को पूरे विश्व की बेटी कहा गया है। प्रश्न नंबर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए प्रश्न छे सुनीता ने अंतरिक्ष में कितने प्रकार के रिकॉर्ड बनाए सुनीता ने अप्रैल 2007 में अंतरिक्ष के बोस्टन मैराथन में भाग लिया था इसमें चार घंटे 24 मिनट में बयालीस से पहले सेनन सेनन यूसिक नामक अंतरिक्ष यात्री 188 दिन और चार घंटे अंतरिक्ष में रहा था सुनीता ने अंतरिक्ष में उससे छह दिन चौथ घंटे अधिक का समय तक रहकर यूसिक का रिकॉर्ड तोड़ा इसी प्रकार उन्तीस घंटे सत्रह मिनट तक स्पेस वॉश करने के उसने नया रिकॉर्ड बनाया इस तरह सुनीता ने अंतरिक्ष में अनेक प्रकार के रिकॉर्ड बनाए त्यार बीजो प्रश्न सुनीता विलियम्स के लिए हमें किस बात का गर्व है सुनीता भारतीय नागरिक नहीं है परंतु उसका मूल गुजरात से जुड़ा है उनके पिता दीपक भाई पंडिया जन्म से गुजराती है उन्होंने अपना आता जीवन गुजरात में बिताया था यहाँ वे एक सफल डॉक्टर के रूप में रहे। 1960 में वे हमेशा के लिए अमेरिका चले गए वहाँ उन्होंने युगोस्वालिया की उर्स बोनी नामक युवती से शादी की उनकी तीन संतानों में सुनीता सबसे छोटी है इस प्रकार गुजराती मूल होने के कारण सुनीता भारतीय है। भारतीय है इस तरह सुनीता के भारतीय होने पर हमें गर्व है प्रश्न सुनीता ने अपने सपने कैसे साकार किए अंतरिक्ष में जाने की सुनीता की तीव्र इच्छा थी इसलिए पायलट बनने के बाद वे नासा जाने में सफल हुई वहां उन्होंने कड़ा प्रशिक्षण दिया गया अंतरिक्ष कार्यक्रम तथा अंतरिक्ष यान यादि के बारे में जानकारी पाने के लिए उन्हें रूस में रहना पड़ा पूरी तैयारी के लिए वे नौ दिन पानी में भी रही उनका पूरा प्रशिक्षण साल में खत्म हुआ उनके बाद वे डिस्कवरी मिशन में शामिल हुई और 10 दिसंबर 2007 को अटलांटिस अंतरिक्ष यान से स्पेस स्टेशन पहुंचे इस प्रकार सुनीता ने अपने सपने साकार किया सुनीता ने अपने सपने साकार किया चौथो प्रश्न महिलाएं विभिन्न क्षेत्रों में देश का नाम रोशन कर सकी है इसके बारे में आपका क्या मत है बुद्धि प्रतिभा और योग्यता पर केवल पुरुषों का ही अधिकार नहीं है महिला प्रत्येक क्षेत्र में अपना नाम उजागर कर सकती है आज वे आज वह ऊंचे से ऊंचे पदों पर आसीन है इस समय श्रीमती प्रतिभा पाटिल भारत के राष्ट्रपति पद का गौरव बढ़ा रही है इसके पहले श्रीमती इंदिरा गांधी भारत के प्रधानमंत्री के रूप में नाम कमा चुकी है संगीत के क्षेत्र में लता मंगेशकर और आशा भोसले सारे विश्व में लोकप्रिय है महिलाएं भी प्रत्येक क्षेत्र में भारत का नाम रोशन कर सकती है तार पची प्रश्न नंबर सात चित्र के आधार पर काव्य लिखिया चित्र आपेलु काव्य लिखा तो चलो जुए कितना सुंदर प्यारा फूल देखो रहा हवा में जूल मधुर मधुर इसकी मुस्कान यह तो है बाग की शान प्रश्न नंबर आठ निम्नलिखित शब्दों का लिंग परिवर्तन कीजिए साधु कुतिया कुत्ता युवक युवती पुत्र पुत्रवधु पड़ोसी पड़ोसी बाघ बाघीन ठाकुर सन्यासी सन्यासिनी सम्राट